اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله سيدنا ونبينا مولانا محمد وبارك وسلم. الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده لا نبي بعده ولا نبوة بعده ولا رسول بعده ولا رسالة بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله العظيم. معزز بھائی اور بزرگو اور اسپیکر کے ذریعے سننے والی بہنیں, پچھلے دو روز سے یہ آیت سورہ نحل 14 پارہ آپ حضرات کے سامنے پڑھی جا رہی ہے, جس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے تین کام کرنے اور تین کام نہ کرنے کا حکم دیا گیا ہے. اسی کو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر بھی کہتے ہیں. معروف کیا ہے؟ قرآن کریم کے جتنے احکامات ہیں وہ سب معروف ہیں, جو کرنے کے کام ہیں وہ سارے معروف ہیں. قرآن اور حدیث وہی دین کی بنیاد ہے, وہی دین کی اصل ہے, جس دین کی طرف ہم لوگوں کو بلاتے ہیں, جس دین کی ہم دعوت دیتے ہیں وہ دین اصل ہے قرآن اور حدیث, اس سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہے. اور اسی کا مطالبہ ہے ایمان والے کو, جو چیز قرآن اور حدیث کے معیار پر آئے گی وہ تو قبول کی جائے گی, اور جو اس کے معیار پر نہیں آئے گی وہ رد کر دی جائے گی. قرآن کریم نے صاف فرمایا کہ جو وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. جو اللہ کے اس دین مبین کے علاوہ, دین اسلام کے علاوہ کوئی دین لے کر آئے گا تو اللہ کے یہاں قابل قبول نہیں ہوگا. تو اسی آیت میں علماء کرام نے فرمایا, مفسرین حضرات فرماتے ہیں کہ بہترین قسم کا معروف اور بہترین قسم کی نہی جن چیزوں سے روکا گیا وہ پورا اس کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جمع فرما دیا ہے. کہ اللہ تعالیٰ حکم دیتے ہیں کہ عدل کرو, انصاف کرو, نمبر دو احسان کرو, اور نمبر تین وإيتاء ذي القربى, جو اس وقت ہمیں سمجھنا ہے اور بتلانا ہے. إيتاء ذي القربى کہتے ہیں رشتے داروں کو دینا, جو قریبی رشتے دار ہے ہمارے, فادر باپ کے اور ماں کے رشتے دار ہے, یا ہمارے اوپر نسل ہے ان کے جو رشتے دار ہے, جتنا بھی شجرہ ہے یہ سب رشتے دار کہے جاتے ہیں ذی القربا, تو ان کو دینا, دینے سے مراد مال دینا, ان کا تعاون کرنا, اگر مجبور ہے, اگر ضرورت مند ہیں, اگر بھوکے ہیں, آس پاس دیکھنا, نظر کرنا ہمارے خاندان میں, ہماری فیملی میں, ہمارے رشتے دار, چاہے اس ملک میں ہو چاہے کسی بھی ملک میں ہو, اپنے وطن میں ہو, معلوم کرے. 21 رمضان کے بعد سے لوگوں کی زبان پر یہ چالو ہو جاتا ہے کہ رمضان کا چاند 29 کو ہوگا یا 30 کو ہوگا, کیا بولا گیا 29 تھسے کہ 30 تھسے, اللہ کے واسطے بھائی 30 ہو کہ 29 ہو تو اپنا کام کرتا رہے, وہ تو اللہ کی شان ہے, 29 پر بھی 30 کا ثواب دیں گے. مگر چاند کے چرچے ابھی سے چالو ہو جاتے ہیں,
चांद को मत तलाश करो, चांद को मत तलाश करो, गरीब को तलाश करो ईद के लिए। क्या हमारे कौन है आसपास ऐसा गरीब, किसके कपड़े फटे हुए हैं, किसके घर में खाना नहीं है, किसके घर में चूल्हा नहीं जला। इसीलिए अमीर की ईद बाद में है, गरीब की ईद पहले। सदका फितर ईद से पहले निकालना अफजल है कि अमीर की ईद बाद में होगी, अमीर के बच्चे मालदारों के बच्चे बाद में तैयारी करेंगे, पहले गरीब के बच्चों की तैयारी। इसलिए सदका फितर निकाल। ये रोजे का कफारा है, हमारी भूलों का कफारा है। तो दिल कुर्बा बहुत बड़ी फजीलत की चीज है कुरान करीम ने जिसको बयान किया। अगर हम गौर करेंगे देखेंगे तो ये दिल कुर्बा जो नंबर थर्ड पर है ये सेकंड नंबर के अंदर आ चुका था। सेकंड नंबर पे जो अल्लाह ने फरमाया कि एहसान करो, एहसान यानी भलाई का मामला करो, ऊपर से लेकर नीचे तक सभी इसमें आ गए। सबसे बड़ा हक अल्लाह का, फिर माँ बाप का, फिर रिश्तेदारों का, फिर यतीमों का, फिर मिस्कीनों का, फिर मुसाफिरों का, जो तरतीब बताई है सबके साथ एहसान करो। उस दूसरी किस्म में रिश्तेदार आ चुके थे मगर रिश्तेदारों को अल्लाह सुबहाना व ताला ने अलग से भी सेपरेट बयान किया। इससे मालूम हुआ कि उसकी अहमियत बतलाई जा रही है, रिश्तेदारों को देने की अहमियत बतलाई जा रही। जैसे एक उस्ताद अपनी पूरी क्लास के बारे में कहे कि भाई ये मिठाई सबको बांट देना, ये सबको बांट दो, लेकिन हाँ खास तौर पर वो जैद को जरूर देना, खास तौर पर। हालांकि जैद भी क्लास में दाखिल था मगर उसको खास तौर पर इसका नाम लिया कि उसको मत भूलना। तो एहसान में रिश्तेदार भी आ चुके थे मगर फिर भी उसको अलग से बयान किया। मेरे और आपके आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर फरमाया ईमान के 70 से ज्यादा शोबे हैं। बिदउन व सबउन शुअबतम वल हयाउ शुअबतम मिन अल ईमान, के ईमान के 70 से 70 से ज्यादा ईमान के शोबे हैं। मामलात, मुआशरत, अखलाक, सारी इबादतें, ये सब ईमान के शोबे हैं मगर हया ईमान का एक खास शोबा है। तो हया भी उन 70 में दाखिल थी मगर अलग से हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी अहमियत बतलाने के लिए सेपरेट बयान किया। इसी तरह रिश्तेदारों का जिक्र एहसान में आ चुका था मगर इस आयत में अलग से उसको जिक्र किया। बहुत सी मरतबा हम लोग कहते हैं हमारे रिश्तेदार, मौलाना माफ करो अल्लाह ऐसे रिश्तेदार कोई को ना देवे, ले ऐसे रिश्तेदार किसी को ना देवे। थोड़ी सी तकलीफ आती फोन करते, इंडिया से फोन कर रहे, पाकिस्तान से फोन कर रहे, फलानी जगह से फोन कर रहे। अगर हमारे ऊपर फोन आता है, किसी की डिमांड आती है, हम अल्लाह का शुक्राना अदा करें कि अल्लाह ने हमको देने वाला बनाया, इस काबिल बनाया। वो खुदा जो हमारे रिश्तेदार को गरीब बना सकता है, लेने वाला बना सकता है, तो हमें भी बना सकता था। तो हो जरूरत पूरी कर सकते हो तो दे देना चाहिए, वरना दूसरे बहाने बाजी ना करे। कुरान करीम ने फरमाया व ईता इदिल कुरबा, रिश्ते नातों को, रिश्तेदारों को दिया करो। और किस तरतीब से, बहुत से लोग करते हैं कि दूर वालों को पहले दे रहे और करीब वालों को जो है भूल जाते हैं। बहुत से मरतबा बाकायदा कुरान करीम ने तरतीब बनाई, तरतीब बयान की। सहाबाए किराम पूछते थे आकर, सवाल करते थे या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे माल में सबसे बड़ा हक किसका है, किसको दे। वयसअलूनक मादा युनफिकून, कहां खर्च करे, किसे खर्च करे। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बतलाते थे, फरमाते थे कि तुम खर्च करो अपने वालिदैन पर सबसे पहले। लिल वालिदैनी वल अक्रबीना वल यतामा वल मसाकीनी वबनी सबील वमा तफअलू मिन खैरिन फइन्नल्लाह बिही अलीम, सबसे पहले तुम्हारे एहसान और सुलूक के मुस्तहिक तुम्हारे माँ बाप है। गुज़िश्ता कल
वालिदैन के फजाइल पर दो चार बातें कही थी मेरे और आपके आका ने, तो इतनी हद तक कह दिया फजाइल में कि तू अगर अपने माँ बाप को मोहब्बत की नजर से देखता है तो अल्लाह सुबहानहू व तआला एक मकबूल हज का सवाब बता, एक मकबूल हज का सवाब, हज मबरूर का सवाब। माँ बाप को मोहब्बत की सिर्फ नजर से देखा, कोई खर्चा नहीं देखने में, कोई पेनी का उसमें खर्चा नहीं, मगर माँ बाप को सिर्फ देख लिया तो मकबूल हज का सवाब दिया जाता है। तो सहाबी ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर कोई एक दिन में 100 मरतबा देखे, तो आका ने फरमाया कि 100 मरतबा देखे तो 100 मरतबा अल्लाह सवाब देगा, 100 हज का सवाब देगा। अल्लाह के खजाने में कौन सी कमी है? अल्लाह के खजाने में कोई कमी नहीं। तो ये तरतीब है कुरान करीम ने जो बतलाई है, कि इस तरीके से दे। फुकहा ने भी तरतीब बतलाई, जब इंसान दुनिया से चला जाता है और उसका माल जो बच जाता है, जिसको माले मीरास कहते हैं, विरासत का माल कहते हैं, तो इस माल में भी फुकहा ने तरतीब बताई। इसमें भी फरमाया कि अगर पहले नंबर का ना हो तो दूसरे वाले को दे, दूसरे नंबर का ना हो तो तीसरे वाले को दे, तीसरे का ना हो तो चौथे को दे। सबसे पहले तो मरने वाले के माल में कफन दफन का खर्चा निकाला जाए, कफन दफन जो नॉर्मली होता है वो, फिर सोने की कब्र ना बनाए, जो नॉर्मल होता है खर्चा वो। उसके बाद दूसरे नंबर पर, सेकंड नंबर पर जो है कर्जा अदा किया जाए, कर्जा मरने वाले के माल में से। और अल्लाह सुबहाना व ताला अजीब बात उलमा ने फरमाई कि अल्लाह सुबहाना व ताला के नजदीक माल की कोई हैसियत नहीं है, दुनिया की कोई हैसियत नहीं, मच्छर के पर के बराबर भी नहीं है, मगर फिर भी अल्लाह ताला माल की तकसीम का तरीका बतला रहे, किसको देना, कहां देना, कैसे देना, कब देना, तरीका बतला रहे कि ईमान वाला जब दुनिया से चला जाता है, अल्लाह सुबहानहू व तआला उसके माल की भी हिफाजत करते हैं। ये तो चला गया कब्र में, कब्र में जाके सो गया, कफन के कमजोर टुकड़े में जकड़ दिया गया और कब्र की मनोमन मिट्टी के नीचे दफना दिया गया, मगर अल्लाह सुबहानहू व तआला उसके माल की भी हिफाजत करते हैं। तो कर्जा अदा करे, और कर्जे में फुकहा ने अजीब बात और भी लिखी है। एक तो है किसी इंसान के सर पर नमाजें बाकी थी, रोजे बाकी थे, तो ये अल्लाह का कर्जदार था, नमाजें बाकी थी तो उसके बदले में फिदिया देना पड़ेगा, रोजे बाकी थे तो फिदिया देना पड़ेगा, तो अल्लाह का कर्जदार था। और उसके ऊपर मखलूक का भी कर्जा था, और पैसा इतना है कि सिर्फ दो में से किसी एक का कर्जा दे सकता है, या तो उसकी नमाजों का या रोजों का फिदिया दे दे, या जो है अल्लाह के बंदों का, उसकी मखलूक का कर्जा अदा कर दे। फुकहा ने लिखा है कि पहले बंदों का कर्जा अदा किया जाए, उनको दिया जाए, इसलिए कि बंदों को जरूरत है, अल्लाह को जरूरत नहीं, मखलूक को जरूरत है, तो कर्जा अदा किया जाए। नंबर तीन, तीसरे नंबर पर वसीयत हो तो वसीयत को अदा किया जाए, और नंबर चार के ऊपर फिर तरका जो है मीरास उसमें तकसीम करे। और उसमें भी फुकहा ने एक लंबी फहरिस्त बनाई है, नंबर एक पहले जवील फुरूज को दे, फिर उसके बाद असबा उसको दे, असबाए नसबी, फिर असबाए सबबी, फिर असबाए सबबी के असबाए नसब सबबी के असबाए नसबी को दे, फिर जवील अरहाम को दे, फिर मौलल मवालात को दे, फिर मूसा लहू बि जमीइल माल को दे, फिर मुकिर लहू बि नसबी अलल गैर को दे, और फिर लास्ट नंबर पर, दसवें नंबर पर बैतुल माल में डाल दे। ये तरतीब है माल की, कि कहां देना है, कैसे देना है। अल्लाह ताला हमें उसको सीखने की, समझने की तौफीक अता फरमाए। अभी ये मौजू नहीं है हमारा कि विरासत के मसले की बातें हो, अभी तो है जबील कुर्बा, रिश्तेदारों को देना, बड़े फजाइल है। अल्लाह सुबहाना व ताला ने
हदीस पाक में आता है, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर फरमाया कि रिश्तेदारों को देने में अल्लाह सुबहानहु व तआला डबल सवाब अता फरमाते, दोहरा अजर मिलता है। एक तो रिश्तेदारों को देने से रिश्तेदारी अदा होती है, और नंबर दो, दूसरे नंबर पर हमारा अतिया सदका जो है उसका सवाब दिया जाता है रिश्तेदारों को देना। पहले खैश फिर दुर्वेश, और इसी से मसला साबित हो गया कि अल्लाह सुबहानहु व ताला को जोड़ पसंद है, तोड़ पसंद नहीं है। अल्लाह ताला को जोड़ पसंद है, सिला रहमी पसंद है, एक दूसरे को देना, एक दूसरे से मिलना, एक दूसरे की जरूरत में काम आना, यह पसंद है। कोरोना के अंदर हमने देखा बहुत से लोग जो मस्जिदों से दूर रहते थे, जो कम्युनिटी से दूर रहते थे, जो लोगों से मेल झोल करने में जो है कतराते थे, जब उनकी मैयत हो गई आजू बाजू वालों ने ताले मार के चले गए, अड़ोस पड़ोस वाले चले गए, रिश्तेदार भाग गए, कोई कांधा देने के लिए तैयार नहीं। अगर हम मस्जिदों में हमारा ताल्लुक होगा, मुसलमान कम्युनिटी के साथ ताल्लुक होगा, एक दूसरे से मिलना जुलना होगा, सिला रहमी का जज्बा होगा, तो इंशाल्लाह हदीस में खुद फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि सिला रहमी का एक सवाब यह है और एक बदला यह है कि अल्लाह ताला बुरी मौत से उसकी हिफाजत फरमा दे। सिला रहमी करने वाले की बुरी मौत नहीं आती, सिला रहमी करने वाला जन्नत से करीब होता है, सिला रहमी करने वाला जहन्नम से दूर होता है, और करंट दुनिया में उसको नफे मिलते हैं जो जोड़ का जज्बा रखता है, एक दूसरे से मिलना, कम से कम खैर खबर मालूम करना, किसी की मुलाकात के लिए चले जाना। यहाँ आजकल लोग कहते हैं मौलाना बड़ा बिजी टाइम है, हर एक अपने अपने काम में मशगूल है, हर एक अपने अपने काम में बिजी है। हदीस पाक में आता है अल्लाह सुबहानहु व तआला को दो कदम बहुत ज्यादा प्यारे, दो कदम बहुत प्यारे। नंबर एक, पहला वो कदम जो अल्लाह के फरीजे को अदा करने चलता है, जो भी अल्लाह का फरीजा है, नमाज फर्ज है, नमाज के लिए जा रहा है, हज फर्ज है, हज के लिए जा रहा है, किसी जकात फर्ज है, जकात देने के लिए जा रहा है, वो कदम अल्लाह को ज्यादा महबूब है। और नंबर दो, दूसरा कदम अल्लाह को ज्यादा महबूब है जो अपने रिश्तेदार वालों से मुलाकात के लिए जाता है, रिश्तेदारों वालों से जोड़ के लिए जाता है, मिलने के लिए जाता है। आजकल हमारे बच्चे, एक ऐसा ट्रेड चला है कि रिश्ते नाते धीरे धीरे भूलने लगते हैं। बाप के रिश्तेदार कौन है, माँ की फैमिलीज कौन है, बाप की फैमिलीज कौन है। हमारे पड़ोस मुल्क पाकिस्तान के एक आलिम है, उन्होंने एक किताब लिखी है सुन्नत नबवी और जदीद साइंस, हजरत हकीम तारिक साहब, उन्होंने किताब लिखी, उसमें उन्होंने, चूंकि खुद डॉक्टर है तो वो सारी चीजें लिखी उन्होंने, तो एक चीज बड़ी अजीब लिखी है कि एक गुनाह है, यानी सुन्नत के खिलाफ एक काम है खाने के अंदर, कि अगर वो सुन्नत के खिलाफ तरीके से आदमी खाएगा तो उससे ऐसी बीमारी पैदा हो जाएगी कि वो रिश्ते नातों को भूलने लगेगा, रिश्तेदारियां वो भूलने लगेगा। हजरत डॉक्टर हकीम तारिक साहब लिखते हैं वो चीज है खड़े खड़े खाना, सुन्नत के खिलाफ खाना खड़े खड़े, जिसको बुफे सिस्टम कहते हैं, थाली प्लेट ले ली और जो है खड़े हैं, सब खड़े हैं, बाप भी खड़ा है और माँ भी खड़ी है और औरतें भी है और मर्द भी है, आशिक का जनाजा है, जरा धूम से निकले, सब खड़े खड़े खा रहे हैं, और अच्छे अच्छे लोग, चेहरे पर दाढ़ी है, पहली सफ के नमाजी है, तस्बीहों को फिराने वाले, वो भी खड़े खड़े खा रहे हैं। एक ट्रेड, एक फैशन चला है। तो फरमाया कि इस खड़े खड़े खाने की वजह से इतनी जबरदस्त बीमारी पैदा हो जाती है हमारी नस्लों के अंदर कि वो अपने रिश्तेदारों को, अपनी फैमिलीज को धीरे धीरे भूलने लगते हैं। हकीम तारिक साहब फरमाते हैं,
कि वो अपने रिश्तेदारों को भूल जाते हैं। तो सिला रहमी ये बहुत बड़ी फजीलत है। आका ने फरमाया कि करंट उसके दो इनाम ये मिलते हैं, जो ये चाहे कि मेरी उम्र में बरकत हो और जो ये चाहे कि मेरी रोजी में बरकत हो, तो उसे चाहिए कि सिला रहमी करे, रिश्ते नाते जोड़े, कि उससे उम्र में बरकत होती है, उम्र में इजाफा होता है, उससे अल्लाह ताला रिस्क में बरकत देता है, इसलिए कि खर्च करने से माल कम नहीं होता बल्कि अल्लाह की बैंक में जमा हो जाता है, और ऐसी बैंक में जमा होता है कि जिसमें कभी धोखा और गबन नहीं होता, ऐसी बैंक में जाता है। और उम्र में इजाफा होता है, उम्र बढ़ती है, कम उम्र में अल्लाह ऐसे काम ले लेगा, बड़े बड़े काम। हमारे अकाबिर, बहुत से उलमा हमारे अकाबिर ऐसे गुजरे हैं, उम्र कम थी मगर अल्लाह ने बड़े बड़े कारनामे ले लिए। हजरत मौलाना कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह, कितनी कम उम्र, 48 ईयर में उनका इंतकाल हो गया। हजरत मौलाना कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह 1832 ईस्वी में आप पैदा हुए और 1880 में आपका इंतकाल हो गया, मगर कारनामा कितना बड़ा कि दारुल उलूम देवबंद आज उसकी जीती जागती मिसाल है। तहरीक दारुल उलूम देवबंद 48 ईयर्स बस। हजरत मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह, बानी तबलीग दावत तबलीग, कितनी उम्र थी हजरत मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह 1880 में आप पैदा हुए ईस्वी में, 1880 में मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह पैदा हुए, 1944 में आपकी वफात हुई, 60 साल से भी कम उम्र हजरत मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह, मगर अल्लाह ने काम कैसा लिया। ये है उम्र में बरकत, कि अल्लाह ताला कम उम्र दे मगर काम ऐसा ले ले, कारनामा ऐसा ले ले। तो फरमाया कि ये सिला रहमी का फायदा है, सिला रहमी की बरकत है। अल्लाह ताला रोजी में भी बे इंतहा बरकत देते हैं और उम्र में भी अल्लाह बरकत देते हैं। मेरे और आपके आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है साफ तौर पर इरशाद फरमाया, जो ये चाहे कि उम्र में इजाफा हो, जो ये चाहे कि उसकी रोजी में बरकत हो, उसे चाहिए कि वो सिला रहमी करे। जोड़ पसंद है अल्लाह को, जोड़ पसंद है। एक एग्जाम्पल, एक मिसाल दे दूं, अभी हमने नमाज अदा की, असर की नमाज अदा की एक इमाम के पीछे, और सेम नमाज थी, एक ही सब में खड़े थे, मगर एक था शादीशुदा और एक था कंवारा। समझ में आ रही बात, एक नमाजी था शादीशुदा और एक था कंवारा। तो फुकहा ने लिखा है जो सवाब कंवारे को मिलता है उससे डबल सवाब किसको मिलता है, शादीशुदा को मिलता है। क्यों? फरमा इसलिए कि वो सिंगल है और ये डबल है, अल्लाह ताला को जोड़ पसंद है, अल्लाह ताला को जोड़ पसंद है, इसलिए अल्लाह ताला जो सवाब कंवारे को देते हैं वो सवाब डबल करके शादीशुदा को देते हैं। इसके रिश्तेदार सिंगल है, इसके रिश्तेदार डबल है। शादी से पहले खुद के माँ बाप सिर्फ खुद के माँ बाप थे, शादी कर ली तो बीवी के माँ बाप भी माँ बाप बन गए, तो अब तो चार माँ बाप हो गए। समझ में आ रही बात, तो रिश्ते नाते डबल हुए, इसलिए सवाब भी अल्लाह डबल कर देता है। मगर ये बात कहते हुए थोड़ा डर भी लग रहा है मुझे, क्योंकि मैंने जहां एक मरतबा ये बयान किया तो बाहर निकल कर एक नौजवान मुझे पूछने लगा कि मौलाना साहब जब एक आदमी सिंगल हो तो सवाब भी सिंगल, और अगर डबल हो जावे तो सवाब भी डबल, तो अगर मौलाना सवाब को और मल्टीपल करना हो तो क्या करें। जब वो समझ गया, जितने हंसे सब समझ गए कि मौलाना एक शादी करे तो सवाब डबल, तो अगर मुझे सवाब और मल्टीपल करना हो तो। मैंने कहा कि एक बीवी को खुश कर ले और एक बीवी अगर तेरी तारीफ कर दे तो आज के जमाने का तू बायजीद बुस्तामी है, जा मैं तुझे सर्टिफिकेट देता हूं। अगर तेरी एक बीवी तुझसे खुश है तो तू अल्लाह का वली है आज के जमाने का। हमारी शरीयत में लव मैरिज नहीं है मगर लव आफ्टर मैरिज जरूर है, याद रख। और इस मोहब्बत की कोई इंतहा नहीं है,
मियां और बीवी के मोहब्बत की कोई इंतहा नहीं। क्यों? इसलिए कि जितनी मोहब्बत ज्यादा होगी शैतान दूर भागेगा, शैतान दूर रहेगा। और जहां मियां और बीवी की मोहब्बत में कमी आ गई, कोई कोताही आई, तो फिर शैतान न्यू एग्जिट दिखाएगा। समझ में आ रही ना बात? न्यू एग्जिट अहीं पर निकला है ना, आफाए ओथी निकला है, यानी यहां से भी निकल सकते हो और यहां भी है तुम्हारे लिए। हमारे लिए कोई एग्जिट नहीं है, सिर्फ एक ही है। अगर आज एक बीवी को खुश कर ले आज के जमाने का अल्लाह का वली, तो मेरे भाई और बुजुर्गों अर्ज करना ये चाहता हूं कि सिला रहमी, अल्लाह को जोड़ पसंद है, अल्लाह को तोड़ पसंद नहीं है। कुरान करीम में कितनी बड़ी वईद है कत ताल्लुक की, उलाइक लहुम लानत वलहुम सुउद्दार, वो लोग जो उन रिश्तों को तोड़ते हैं जिनको हमने मिलाने का हुक्म दिया है, कल कयामत के मैदान में उनके लिए खतरनाक ठिकाना होगा, दुनिया में उनकी लानत होगी। एक मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजलिस में सहाबा बैठे हुए कि अचानक आका ने फरमाया, हदीस पाक में आता है, हुजूर ने फरमाया कि तुम में से कोई ऐसा आदमी जो कता ताल्लुक करने वाला हो और जिसको अपने रिश्तेदारों से ना इत्तिफाकी या ना चाहती हो, नाराजगी हो, वो हमारी मजलिस में से उठकर चला जाए। इसलिए कि जहां कते रहमी करने वाला होता है वहां अल्लाह की रहमत नाजिल नहीं होती, जहां रिश्ते नाते तोड़ने वाला होता है वहां अल्लाह की रहमत नाजिल नहीं होती। आज तो फैमिली में कोई बीमार हो जाए तो क्या, वो तो बहुत दूर के, इसके लिए भी टाइम का है, बीमार हो जाए जाने के लिए तैयार नहीं, इंतकाल हो जाए जनाजे में जाने के लिए टाइम नहीं, थोड़ी कुर्बानी देने के लिए तैयार नहीं, नींद कुर्बान करने तैयार नहीं। मेरे और आपके आका ने फरमाया कोई अगर सुबह किसी बीमार कुर्सी के लिए चला जाए तो शाम तक 70,000 फरिश्ते उसके लिए दुआएं मगफिरत करते हैं। शाम को चला जाए सुबह तक 70,000 फरिश्ते दुआएं मगफिरत करते हैं। किसी के जनाजे में चला जाए, चार तकबीर वाली नमाज जनाजा पढ़ ले, फरमाया एक मदीना के ओहद पहाड़ के बराबर सवाब अता फरमा देते। कब्रस्तान तक चला जाए, दफन होने तक शरीक हो जाए, दो ओहद पहाड़ के बराबर सवाब अता फरमाते हैं। मोमिन के मोमिन पर छह हक है, उसमें से एक हक ये है कि जब वो बीमार हो तो उसकी बीमार पुरुषी करे, इंतकाल हो जाए तो उसके जनाजे में जाए। कल कयामत के मैदान में, आखिरी बात हदीस सुना दूं, कल कयामत के मैदान में पुल सिरात के ऊपर जो पुल सिरात का एंट्री गेट होगा, गुज़िश्ता कल रात की मजलिस में पुल सिरात के गुजरने का जिक्र और उसके मुतालिक दो चार बातें मैंने गुज़िश्ता कल तरावी के बाद की मजलिस में सुनाई थी, तो हदीस पाक में आता है कि पुल सिरात पर गुजरने का जो एंट्री गेट होगा वहां दो इमिग्रेशन ऑफिसर खड़े होंगे। दो इमिग्रेशन ऑफिसर, कौन? नंबर एक अमानत और नंबर दो सिला रहमी। ये दो अल्लाह ताला इंसानी शक्ल बनाकर खड़ा कर देगा, अमानत भी खड़ी रहेगी और सिला रहमी भी खड़ी रहेगी, और ये हर आने वाले को चेक करेंगे तुम्हारी दुनिया में अमानतदारी कैसी थी, तुम्हारा दुनिया में सिला रहमी करना कैसा था, एक दूसरे के हुकूक अदा करना कैसा था, तू अगर बेटा था तो माँ बाप का हक अदा करता था या नहीं करता था, तू अगर शोहर था तो बीवी का हक अदा कर रहा था कि नहीं कर रहा था। कितने जालिम शोहर ऐसे हैं अपनी बीवी बच्चों को पांच पांच साल से छोड़े हुए हैं, और कोई अभी दोनों के दरमियान तलाक भी नहीं है मगर ऐसे ही छोड़े हुए हैं, न तलाक दे रहा है, न फोन कर रहा है, न बात कर रहा है, पता नहीं उसके सीने में दिल है या पत्थर की सील है कि इतना जालिम बेटियों से बात करने तैयार नहीं, बच्चों से बात करने तैयार नहीं, बीवी से बात करने तैयार नहीं। ये सब चेक किया जाएगा कयामत के मैदान में, सिला रहमी कैसी थी, अमानतदारी कैसी थी। दोनों सिक्का लगाएंगे, वीजा लगाएंगे, तब उस वीजे के बाद जो है वहां से गुजरेगा, वरना उससे पहले गुजर नहीं सकेगा। वो मशहूर हदीस है, आका ने फरमाया कि जन्नत में रिश्ते नाते तोड़ने वाला दाखिल नहीं होगा। इसलिए रिश्ते नातों की बड़ी अहमियत बतलाई है। हमसे अगर हो सके
तो हम एहसान का मामला करें, ना हो सके तो हम अपने रिश्तेदारों के साथ कम से कम जो है ताल्लुक बनाए रखें, ना इत्तिफाकी ना करें, इसलिए कि यही सिला रहमी है। जो हमारे साथ अच्छा रहे उसके साथ अच्छा रहना ये तो बदला है, जो हमें दे रहा है हम उसको दे रहे ये तो बदला है, जो हमारी इज्जत कर रहा है हम उसकी इज्जत कर रहे, जो हमें सलाम कर रहा है हम उसको सलाम कर रहे, जो हमें दावत दे रहा है शादी में बुला रहा है हम उसको बुला रहे, ये तो बदला है। फरमाया हुजूर ने कि सिला रहमी ये है, सिल मन कताअक, तो उससे जोड़ जो तुझसे तोड़े, तू उस पर रहम कर जो तुझ पर जुल्म करे, तू उसे माफ कर जो तेरे साथ बुरा सुलूक करे। सिल मन कताअक वाफ अम्मन ज़लमक वाहसिन इला मा असा इलैह। अल्लाह ताला हमें कहने से ज़्यादा सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। जो कुछ बातें कही सुनी गई और जो पढ़ी गई अल्लाह ताला उसको अल्लाह उसके मुताबिक अमल की हम सबको तौफीक अता फरमाए। कुरान करीम का इल्म फहम अता फरमाए। अम्र बिल मारूफ और नहय अनिल मुनकर, ये तीन चीज़ों के करने और तीन चीज़ों के न करने का अल्लाह ने हुक्म दिया है। यही मारूफ है, सारी मारूफ और खैर इन तीन चीज़ों में दाखिल है। अदल करना अल्लाह के साथ, अल्लाह के दीन के साथ, अल्लाह की मखलूक के साथ इंसाफ करना, जिसका जो हक है वो देना, ये अदल कहा जाता है। फिर जो दे रहे वो उसमें एहसान करना, उसे एहसान कहते हैं। और ख़ास तौर पर रिश्ते नातों का ख्याल रखना, ये अम्र बिल मारूफ है। अल्लाह ताला हमें इस पर खुद भी अमल करने और दूसरों तक इन बातों को पहुंचाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दुआ اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا مولانا محمد وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. या इलाहल आलमीन हम तमाम पर रहम का मामला फरमा, या करमल करमीन करम का मामला फरमा। इलाहल आलमीन हम गुनहगार हैं मौला, ऐ अल्लाह सियाकार है, हमारी आँखों ने गुनाह किए हैं, हमारे कानों ने गुनाह किए हैं, जिस्म के हर उज्व ने गुनाह किए हैं। ऐ अल्लाह ये अशर अखीरा तेरे मेहमान माह मुबारक का चल रहा है, इलाहल आलमीन इस महीने में आप जहन्नमियों को जहन्नम से आज़ाद करते हैं। ए अल्लाह हमें भी जहन्नम से आज़ादी अता फरमा दे। जहन्नम की आग को हमारी चमड़ी पर, हमारे गोश्त पर, हमारे हड्डियों पर, ए अल्लाह हमारे माँ बाप पर, हमारे बीवी बच्चों पर, हमारे रिश्तेदारों पर, ए अल्लाह पूरी उम्मत पर जहन्नम की आग को हराम कर दे मौला। या इलाहल आलमीन जन्नतुल फिरदौस का हमें मुस्तहिक बना। ए अल्लाह ऐसे आमाल के करने की तौफीक अता फरमा जिससे जन्नत मिलती है, तेरी रज़ा मिलती है, तेरे पाक नबी की शफाअत के मुस्तहिक होते हैं। नामे आमाल दाहिने हाथ में दिया जाता है, कब्र में कब्र को ताहद नज़र वसी किया जाता है, कब्र में करोड़ों रहमतें नाजिल की जाती है और कब्र को रहमतों से भर दिया जाता है, जन्नत की खिड़कियों को खोल दिया जाता है। ए अल्लाह ऐसे आमाल के करने की तौफीक अता फरमा। इलाहल आलमीन उन आमाल से, उन बदआमालियों से हमारी हिफाजत फरमा जिससे आप नाराज़ होते हैं। ए अल्लाह आपको तकलीफ़ देने वाले जो है गुनाह हैं, नाराज़गी करने नाराज़ करने वाले गुनाह हैं, उन गुनाहों से हम सब की हिफाजत फरमा। इलाहल आलमीन हमारे घरों में खुसूसी रहमत नाजिल फरमा। ए अल्लाह अपनी रज़ा वाली ज़िंदगी अता फरमा, रज़ा वाली मौत अता फरमा, रज़ा वाली रोज़ी अता फरमा। इलाहल आलमीन हमारे ए अल्लाह घरों में पलने वाले बच्चों को, बड़ों को, ए अल्लाह हमारे रिश्तेदारों को, हमारे इलाके वालों को, पूरी उम्मत को दीन का दाई बना, काबा का हाजी बना, मस्जिद का नमाजी बना, मैदान का गाजी बना। इलाहल आलमीन
हमारी औलादों को ए अल्लाह दीन और ईमान पर साबित कदमी अता फरमा। ए अल्लाह जिन हमारी ए अल्लाह पुश्तों से ए अल्लाह ईमान और दीन हम तक पहुंचा है और हमारे वो तमाम आबा व अजदाद कब्रों में सोए हुए हैं, ए अल्लाह उनकी कब्रों पर करोड़ों रहमत नाजिल फरमा, उनकी मुकम्मल मगफिरत फरमा और हमारी नस्लों में हमारी पुश्तों से ए अल्लाह क़यामत तक जो औलाद आने वाली है इलाहल अलमीन उन तमाम के दीन और ईमान पर साबित कदम रहने के फैसले फरमा, हमारे ख़ानदानों और नस्लों में दीन और ईमान को ए अल्लाह कायम दाइम रहने के फैसले फरमा। या इलाहल अलमीन अपने आसान दीन पर चलना हम सब के लिए आसान फरमा। इलाहल आलमीन अपनी मारिफत नसीब फरमा, अपनी मोहब्बत नसीब फरमा, अपने महबूब की मोहब्बत नसीब फरमा, तेरे नेक बंदों की मोहब्बत हमारे दिलों में पैदा फरमा, नेक लोगों के दिलों में हमारी मोहब्बत पैदा फरमा, हमें अपने महबूबों में शामिल फरमा, ए अल्लाह माशूकों में शामिल फरमा, मस्जिदीन में शामिल फरमा, ए साजिदीन में शामिल फरमा, ए अल्लाह आबिदीन में शामिल फरमा, अल्लाह राकीईन में शामिल फरमा, साजिदीन में शामिल फरमा, साबिरीन और शाकिरीन में शामिल फरमा, आबिदीन और जाकिरीन में शामिल फरमा। इलाहल आलमीन या इलाहल आलमीन हमारी गफलतों को दूर फरमा, पूरी उम्मत पर रहम का मामला फरमा, हमें अपने उयूब पर मुत्तले फरमा, उसकी इस्लाह की तौफीक अता फरमा, जाहिर और बातिन को संवार दीजिए मौला। इलाहल आलमीन जितनी तहरीक हैं अल्लाह इस आलम में दीन की निस्बत पर चल रही है उन तमाम तहरीकात में हमें और हमारी नस्लों को लगने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह मौत तक तेरे दीन पर चलने और उसकी मेहनत करने की अल्लाह हमें तौफीक अता फरमा, करते करते मरने और मरते मरते करने की तौफीक अता फरमा, हमारे बीमारों को शिफा अता फरमा, हमारे मरहूमीन की मगफिरत फरमा, परेशान हालों की परेशानियों को दूर फरमा। ए अल्लाह कौन किस लाइन से परेशान है आप ही जानते हैं, कोई अपनी नाफरमान औलाद के मुतालिक परेशान है, कोई अपनी ए अल्लाह नाफरमान बीवी के मुतालिक परेशान है, तो कोई अपने जालिम शोहर के मुतालिक परेशान है, ए अल्लाह सबकी परेशानियों को दूर फरमा। मखलूक के कुलूब आपके इख्तियार में है, ए अल्लाह गुमराहों को हिदायत अता फरमा, बेदीनों को दीन अता फरमा, ए अल्लाह हमें और हमारी नस्लों को मस्जिद वाली मेहनत और मदरसे वाली मेहनत में लगने की तौफीक अता फरमा। इलाहल आलमीन जितने आलम के अंदर जितने जामियात जमीयत और जमातें हैं ए अल्लाह दीन की निस्बत पर जो अपने वतन से दूर शहर शहर नगर नगर डगर डगर चल रहे हैं ए अल्लाह उन सब की हिफाजत फरमा, काम को कबूल फरमा, काम करने वालों को कबूल फरमा, इखलास और इलाहियत की दौलत से माला माल फरमा। इलाहल आलमीन हमारे अकाबीर को हम पूरी उम्मत की तरफ से हम सब की तरफ से बेहतरीन बदले अता फरमा, बेहतरीन बदले अता फरमा, हमने जो मांगा वो भी अता फरमा और मांगने से रह गए वो भी अता फरमा, हमारी दुआओं को मौज अपने फजल व करम जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबकत फरम कबूल फरमा। जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदिना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिमा हुवा लहु सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून। Thank you.